हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। मैं माया सिंह, मायास गार्डन में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं कुछ अपने फूल आपको दिखा रही हूँ। डॉग फ्लावर दिखा रही हूँ। ये मेरे डॉग फ्लावर हैं। इसको स्नैप भी कहते हैं, ड्रैगन भी कहते हैं। और फ्रेंड, ये देखिए मेरे पास एक रेड कलर है ये। और फ्रेंड, ये रेड कलर हैं, ये देखिए बैगनी कलर हैं। और ये वाइट कलर हैं, ये गुलाबी है। ये देखिए गुलाबी दो कलर हैं मेरे पास, एक कलर ये है और एक गाजरी कलर है। फ्रेंड, ये देखिए गाजरी कलर, ये मैंने कंडी में लगा रखा है। कंडी ऐसे पड़ी हुई थी तो मैंने कंडी में लगा दिया और देखिए कितना बढ़िया पेड़ हो रखा है। फ्रेंड, इसको डॉग फ्लावर इसलिए कहते हैं। ये देखिए इसका मुंह कैसे खुला है, ये देखिए, इसलिए इसको डॉग फ्लावर कहा जाता है। देखा आपने, ये देखिए। और फ्रेंड, एक कलर मेरा ये है मैरून कलर, ये देखिए इसका मुंह वैसे कम खुला है। ये देखिए, ये देखा आपने, ऐसे खुला है इसका मुंह, ये देखिए बिल्कुल डॉग की तरह। और फ्रेंड, ये वाइट कलर है मेरे पास, इसलिए इसको डॉग फ्लावर कहा जाता है। और फ्रेंड, ये नीचे से स्टार्ट होता है, यहाँ से देखिए इस जगह से स्टार्ट होता है नीचे से, और ऊपर को इसके फूल आते हैं। ये देखिए इसमें अभी, ये देखिए अभी कलियाँ बनी हुई हैं, ये देखिए। और ये ऊपर को बढ़ता चला जाएगा। ये छोटे वाले ही हैं मेरे पास, एक बड़े वाले भी होते हैं, लंबे होते हैं, वो काफ़ी इतने बड़े बड़े होते हैं। फ्रेंड, जब ये सूखने लगे तो ये देखिए नीचे से सूख रहे हैं, इनको हटा देना चाहिए, नहीं तो इनको भी भोजन मिलता रहता है और ऊपर वालों के लिए भोजन की कमी हो जाती है। फ्रेंड, ये सब जाड़े के पेड़ हैं, फूल हैं ये जाड़े के। और फ्रेंड देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। और अगर ये सूखने लग जाए, जैसे ये पूरा सूख जाए, तो भाई यहाँ से काट देना है, यहाँ से काट दीजिए। इसको काट देंगे तो ये बुसी बुसी होते रहेंगे। और ये देखिए ये इधर निकल रहे हैं, ये ऊपर को बढ़ते चले जाएंगे, इसलिए इसकी कटिंग करना ज़रूरी है। यहाँ से कटिंग कर दीजिएगा फ्रेंड। और फ्रेंड, एक मेरे पास ये हैं, ये देखिए मैंने इसमें लगा रखे हैं, ये डब्बे हैं, ये रंग के डब्बे हैं, इसमें लगा रखे। ये बड़े वाले हैं, ये काफ़ी लंबाई लिए रहेंगे, जैसे ये छोटे छोटे हैं और ये काफ़ी हाइट में इतने लंबे हो जाएंगे, तब इसमें फूल निकलेंगे। देखिए अभी यहाँ फूल निकल नहीं रहे, इनमें अभी लेके आई थी मैं, इनको मैंने नीचे लगा रखे काफ़ी, 3 आपको दिखाने के लिए लेके आई। ये देखिए इसकी लंबाई और इनकी लंबाई देखिए, ये कितने छोटे हैं और ये देखिए कितना लंबा पेड़। अभी ये और लंबा जाएगा तब इसमें कहीं फूल आएंगे। फ्रेंड, मेरे पास एक कलर, 2 कलर, 3 कलर, 4 कलर, 5 कलर, 6 कलर हैं। अभी नीचे भी हैं मेरे पास, अभी ये देखिए खिले नहीं ना, ये देखिए मैंने ये ला के रखे हैं यहाँ पर, ये अभी खिले नहीं ना। फ्रेंड, अगर आपको पसंद आएगा तो बताइएगा मेरे डॉग फ्लावर कैसे लग रहे हैं। और मैं इसकी मट्टी, फ्रेंड इसकी मट्टी में काऊ डंक, गार्डन की सॉइल ये लगाती है। देखिए कितनी मुलायम मट्टी है, बिल्कुल हाथ से ऐसे निकालने में भी निकल जा रही हैं। फ्रेंड, अगर सख्त मट्टी होगी तो पेड़ निकलने में बड़ी परेशानी होती है। आप कुछ मत डालिए, खाद लाइए, खाद खरीद के ले आइए। खाद सस्ती मिल जाती है, 50 रुपये के बोरा मिल जाता है। आप खाद लाइए, खाद डालिए। जब आपके पास खाद नहीं है तब और खाद डालने की ज़रूरत पड़ती है, वरना मैं तो हमेशा अपने फूल पौधे, देखिए मेरे फूल पौधे कितने बढ़िया हो रखे हैं, और मैं इसमें खाद ही डालती हूँ, खाद के अलावा कुछ नहीं डालती। अगर आपको बढ़ाना है तो इसमें यूरिया डालिए, यूरिया डालेंगे तो ये पेड़ लंबाई लेंगे और बढ़ेंगे ये। और फ्रेंड, अगर पसंद आए लाइक और शेयर करिएगा। बाय।